आज मैं बताने वाला हूँ सर्दियों के मौसम में अभी सर्दी खांसी जुकाम हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए। उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है। थोड़ा सा अदरक का रस लेना है, थोड़ा सा लेना है तुलसी का रस, थोड़ा सा शहद। पर उसके पहले आपको अदरक का रस और तुलसी का रस थोड़ा थोड़ा रख के उसको थोड़ा गर्म कर लेना है। गर्म करने के बाद उसमें थोड़ा सा शहद ऐड करना है। ऐड करने के बाद उसको आप पीजिए। सुबह खाली पेट ले सकते हैं, दोपहर में ले सकते हैं और रात में ले सकते हैं। दिन में 3 बार आप लीजिए। देखना आपको सर्दी खांसी में बहुत राहत मिलेगी। ऐसी और अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझे सब्सक्राइब या फॉलो कर लें।